Hello guys, welcome to Manyavar Education. So today in this video we will talk about all the top BBA entrance exam in India. We'll talk about the entire syllabus and the most effective preparation tips in order to crack these entrance exam in the first attempt so that y'all can end up with the top B schools in India and get the advantage of these top B schools as well. So yes guys, stay connected with me till the end in this particular video, क्योंकि ये video आपके लिए बहुत informative होने वाली है. आप जिस भी entrance exam को target कर रहे हैं या अगर आपके पास awareness नहीं है BBA entrance exams को लेकर जो आपको पहुँचा सकती है इंडिया की top B schools में, so ये video आप ज़रूर end तक देखना. But before we begin guys, we have an important announcement to put forward that all the BBA entrance related videos will be only available on Manyavar BBA entrance channel, so hit the subscribe button right away to get notified about the latest videos, informative videos and a lot more. And if you are watching this video on Manyavar Education, make sure to subscribe Manyavar BBA entrance channel, link for which is given in the description. You all can also follow us on Telegram, Instagram and Facebook as well. Yahan pe aapko specially BBA entrance related content mil jayega. You all can solve questions which we post on our stories, updates ka access bhi mil jata hai aapko, and all the news related current affairs and general awareness content as well. Apart from this, we have also launched the batches for all the BBA entrance examination if you're preparing for any of these. So for live class, y'all can call on 8828581455, and for classroom coaching, y'all can visit our centers at Vasai, Dadar, Borivali, Thane, Andheri, and our Pune center is also coming soon, so stay tuned for this as well. Apart from this, y'all also get access to video lectures, mock test books, mentorship strategy, and a lot more to ace your entrance exam in the first attempt. Now, starting with the top BBA entrance exam that one should target in order to enter in these top B schools, which is IIM Indore, IIM Rohtak, IIM Jammu, IIM Bodh Gaya, Symbiosis, NMIMS, St. Xavier's, Christ University and the top central universities as well. So ye sari top B schools se guys aapko placement ka advantage hota hai, course curriculum kafi well structured hota hai, integrated program ka aap advantage de sakte ho. So ye starting with the IIM Indore and IIM Rohtak, agar aap IIM se BBA karna chahte hai, सो उसके लिए आपको लिखना पड़ेगा आई पी मैट की एंट्रेंस एग्ज़ाम. आई पी मैट का जो स्कोर होता है वो एक्सेप्ट किया जाता है आई एम इंदौर एंड आई एम रोहतक एक्सेप्ट करती है. एंड अगर आप आई एम जम्मू आई एम बोधगया से बी बी ए करना चाहते हैं, जो कि आपकी इंटीग्रेटेड प्रोग्राम होती है, विच इज़ दी आई पी एम प्रोग्राम, जो कि 5 ईयर्स बी बी ए प्रोग्राम होती है विच इज़ ऑफर्ड बाई आई एम इंदौर, रोहतक, जम्मू एंड बोधगया. सो आई एम जम्मू एंड बोधगया से अगर आपको करना है तो आपको जेप मैट की एंट्रेंस एग्जाम लिखनी पड़ेगी. एंड अगर आप आई एम इंदौर या आई एम रोहतक से बी बी ए करना चाहते हैं, सो यू ऑल हैव टू राइट आई पी मैट एंट्रेंस एग्जाम. अपार्ट फ्रॉम दिस, अगर आप सिम्बोसिस से बी बी ए करना चाहते हैं, सो येस यू ऑल विल हैव टू राइट द सेट जनरल एंट्रेंस एग्जाम. वन ऑफ द रेप्यूटेड इंस्टीट्यूट्स, काफ़ी ज़्यादा रेप्यूटेड इंस्टीट्यूट है ये. एंड इफ़ यू आर टारगेटिंग नरसिम्हाजी इंस्टीट्यूट ऑफ मैनेजमेंट, अगर यहाँ से आप अपना बी बी ए प्रोग्राम करना चाहते हैं, सो यू हैव टू राइट द एनपैट एंट्रेंस एग्जामिनेशन. इन पर्टिकुलर इंस्टीट्यूट्स के आपको काफ़ी सारे कैंपसेस देखने को मिल जाएंगे जो कि काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं इन टर्म्स ऑफ प्लेसमेंट, कोर्स क्यूरिकुलम एंड रैंकिंग एज वेल. अपार्ट फ्रॉम दिस, इफ़ यू वॉन्ट टू डू योर अंडर ग्रेजुएट प्रोग्राम from St. Xavier's, then you all have to write the St. Xavier's entrance test. ये particular college मुंबई में काफ़ी famous है, so yes, जितने भी मुंबई के students हैं target कर रहे हो St. Xavier's, so St. Xavier's entrance test आपको लिखना होगा in order to take the undergraduate program, that is the BBA or BMS program. अगर आप Christ University target कर रहे हैं, जो कि बैंगलोर में है, काफ़ी ज़्यादा reputed deemed to be university है for their undergraduate program, so अगर आप यहाँ से BBA BCom करना चाहते हैं, सो यू हैव टू राइट द क्राइस्ट यूनिवर्सिटी एंट्रेंस टेस्ट. एंड अगर आप सेंट्रल यूनिवर्सिटीज टारगेट कर रहे हैं, सो यू हैव टू राइट द CUET एंट्रेंस एग्जाम. अगेन गाइस, सेंट्रल यूनिवर्सिटीज काफ़ी बेटर परफॉर्म कर रही है, जितने भी दिल्ली साइड के स्टूडेंट्स हैं CUET अटेम्प्ट करते हैं. इन पर्टिकुलर एंट्रेंस एग्जाम का कॉम्पिटिशन लेवल जो होता है काफ़ी हाई होता है, एंड एंट्रेंस की डिफ़िकल्टी लेवल अगर हम यहाँ पर देखें, सो मॉडरेट टू डिफ़िकल्ट लेवल पर रहता है. अगेन यहाँ पे आपको प्रिपरेशन स्ट्रॉन्ग रखनी है, बिकॉज आप काफ़ी सारे स्टूडेंट्स से कम्पीट करने वाले हो, एंड इन पर्टिकुलर टॉप इंस्टीट्यूट्स में आपको जो है लिमिटेड सीट्स देखने को मिलती है. सो यू हैव टू बी अमॉन्ग द वन हु विल बी क्रैकिंग द एंट्रेंस एग्जाम इन द फर्स्ट अटेम्प्ट.
सो ये सारे एंट्रेंस एग्जाम्स में से आप एंट्रेंस एग्जाम टारगेट कर सकते हैं। सारी के सारी ये टॉप बी स्कूल्स है फॉर द मैनेजमेंट प्रोग्राम एंड वर्थ इट है यहाँ से आपका अंडर ग्रेजुएट कम्प्लीट करना। नाउ टॉकिंग अबाउट द सिलेबस जो कि आपके एंट्रेंस एग्जाम में रहने वाला है, स्टार्टिंग विद द इंग्लिश लैंग्वेज। सो यस, इंग्लिश लैंग्वेज में आपको वर्क करना है आपकी वोकैबुलरी पे, सिनोनिम्स एंटोनिम्स, देन देयर इज इंग्लिश कॉम्प्रिहेंशन, इंग्लिश प्रोफिशिएंसी, फिल इन द ब्लैंक्स, इडियम्स एंड फ्रेजेस, वन वर्ड सब्स्टिट्यूशंस, एनालॉजी, स्पेलिंग मिस्टेक्स, रीअरेंजमेंट्स ऑफ वर्ड्स एंड सेंटेंसेस, रीअरेंजमेंट ऑफ सेंटेंस एंड पैराग्राफ, इंग्लिश यूसेज एरर, कॉमन एरर, क्लोज टेस्ट, स्पॉटिंग एरर्स, इनअप्रोप्रिएट यूज़ ऑफ वर्ड्स। सो यहाँ से जो है आपके टॉपिक्स बनने, आपके क्वेश्चंस बनने वाले हैं, सारे टॉपिक्स आपको करने हैं। शुरुआत करनी है आपको बेसिक से, देन यू ऑल कैन स्टार्ट विद क्लियरिंग योर कॉन्सेप्ट्स। इन सारे टॉपिक्स के सारे कॉन्सेप्चुअल वीडियोज़ जो है, कॉन्सेप्ट रिलेटेड वीडियोज़ आपको मिनीवर के डैशबोर्ड पर मिल जाएंगे। आप वहाँ से अपने वीडियोस देख सकते हो एंड आपके जो कॉन्सेप्ट्स है वो क्लियर कर सकते हो। साथ ही साथ आपको काफ़ी सारे इनसाइट्स भी पता चल जाएगी, शॉर्टकट टिप्स एंड ट्रिक्स भी पता चल जाएगी, जिससे आप आपके क्वेश्चंस जो है इजीली आराम से डिकोड कर सकते हो। बिकॉज एंट्रेंस एग्जाम टाइम कंस्ट्रेंट होता है, लिमिटेड टाइम होता है, सो आपको जो है एक पर्टिकुलर क्वेश्चन 20 to 30 seconds के अंदर सॉल्व करना होता है। इसके लिए आपको आपका बेसिक थरो होना बहुत ज़रूरी है, सो दैट आप क्वेश्चन के बीच में ना स्ट्रक हो जाओ। सो इन टॉपिक्स से रिलेटेड सारे जो बेसिक्स वीडियोज़ है एंड अपार्ट फ्रॉम दिस एडवांस लेवल के क्वेश्चन, सारा कुछ है आपको मिनीवर के डैशबोर्ड पर मिल जाएगा। लिंक्स जो है आपको सारे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, जहाँ से आप अपना बुक्स भी ऑर्डर कर सकते हो, जहाँ पे आपको प्रैक्टिस क्वेश्चंस मिल जाएंगे, वहाँ से भी आपके कॉन्सेप्ट्स काफ़ी क्लियर हो जाएंगे। एंड मिनीवर एजुकेशन की जो बुक्स है, दोज आर बीबी एंट्रेंस स्पेसिफिक बुक्स, सो यस आप वो ज़रूर से रेफर कर सकते हो। दोज आर एक्यूरेट एंड सफिशियंट एंड ऑथेंटिक प्रिपरेशन रिसोर्सेज, आपको ज़्यादा कुछ पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, जितना आपके एग्जाम में आने वाला है सारा कॉन्टेंट आपको एक जगह पर मिल जाएगा। एंड दीज बुक्स आर स्पेशली क्यूरेटेड बाई एक्सपर्ट्स हु हैव इयर्स ऑफ एग्जाम राइटिंग एक्सपीरियंस। सो यस, मेक श्योर दैट आप बेसिक से लेकर स्टार्ट करते करते एडवांस लेवल तक ज़रूर आओ एंड टेक द एडवांटेज ऑफ ऑल द मटीरियल्स विच आर गिवन इन द डिस्क्रिप्शन। नेक्स्ट, स्टार्टिंग विद द न्यूमेरिकल एबिलिटी एंड क्वान्टिटेटिव एप्टीट्यूड सेक्शन। सो यहाँ से जो आपके नंबर थियोरी से रिलेटेड क्वेश्चंस आ सकते हैं, स्क्वायर रूट्स आपको पता होने चाहिए, HCF, LCM, डेटा सफिशिएंसी टेस्ट, प्रॉफिट एंड लॉस, सर्ट्स एंड इंडाइसेस, लॉगरिथम्स, फ्रैक्शन एंड डेसिमल, कमर्शियल मैथ, रेशियो एंड प्रोपोर्शन, डेटा इंटरप्रिटेशन, कंपाउंड एंड सिंपल इंटरेस्ट, सिंप्लीफिकेशन, परसेंटेज, अप्रॉक्सीमेशन, क्वान्टिटेटिव कंपेरिजन, एवरेज, पार्टनरशिप, मेंसुरेशन एरिया। सो यहाँ से जो है आपके क्वेश्चंस बनने वाले हैं। मेक श्योर दैट एटलीस्ट आपको टेबल्स, फ्रैक्शंस, स्क्वायर रूट्स, क्यूब्स के बारे में पता हो, एटलीस्ट आपको बाय हार्ट हो ये सब, सो दैट आपके जो बेसिक्स क्लियर हो जाए। अगेन इस पर्टिकुलर सेक्शन से रिलेटेड भी आपको जो बेसिक कॉन्सेप्चुअल रिलेटेड वीडियोस है, सारा कुछ आपको डैशबोर्ड पे मिल जाएगा। सो यू ऑल कैन टेक द एडवांटेज ऑफ इट एंड मेक श्योर दैट आप ये टॉपिक ज़रूर से प्रिपेयर करें। नेक्स्ट, फॉर द लॉजिकल रीजनिंग सेक्शन, देयर इज नंबर टेस्ट, एनालॉजी टेस्ट, मिसिंग सीक्वेंस टेस्ट, डायरेक्शन एंड डिस्टेंस टेस्ट, क्लासिफिकेशन टेस्ट, लॉजिकल वर्ड सीक्वेंसर, कोडिंग डीकोडिंग, मैथमेटिकल ऑपरेशन, सीरीज टेस्ट, डेटा अरेंजमेंट, लॉजिकल डायग्राम, रिलेशनशिप टेस्ट, अल्फान्यूमेरिक सिंबल सीक्वेंस, अल्फाबेट टेस्ट, क्यूब्स एंड क्यूबिकल डाइस टेस्ट, देन देयर इज टाइम सीक्वेंस टेस्ट एंड ऑल दी अदर टॉपिक्स। सो यहाँ से जो आपके क्वेश्चंस बनने के चांसेस है। रीजनिंग के लिए गाइस बहुत इंपॉर्टेंट होता है, अगर आपको एलिमिनेशन टेक्निक पता होनी चाहिए, एलिमिनेशन टेक्निक के लिए आपको कॉन्स्टेंटली प्रैक्टिस की ज़रूरत है एंड आपका जो ऑब्जर्वेशन स्किल काफ़ी ज़्यादा अच्छा होना चाहिए यहाँ पे, सो दैट आप इजिली आपके सही आंसर्स के चांसेस यहाँ पे इंक्रीज कर सको। एलिमिनेशन ट्रिक्स के लिए फैकल्टीज़ आपको गाइड करती है, अगर आपने बैच ज्वाइन किया है या अगर आप मिनीवर स्टूडेंट हो। सो सारी कुछ जो इनसाइट्स है आपके क्वेश्चन से रिलेटेड, प्रिपरेशन रिसोर्सेज से रिलेटेड, सारा कुछ जो आपको क्लास में बताया जाता है, सो आई कैन टेक द एडवांटेज ऑफ इट। नेक्स्ट, द जनरल नॉलेज सेक्शन, ये काफ़ी ज़्यादा वास्ट सेक्शन होता है, सो रिकमेंडेड होता है कि स्टूडेंट्स डे वन से इसकी प्रिपरेशन स्टार्ट कर दे। यहाँ से आपके क्वेश्चन जो बनने वाले हैं दैट विल बी फ्रॉम बिजनेस एंड जनरल अवेयरनेस एरिया, बिजनेस ट्रेड अवेयरनेस ऑफ वर्ल्ड एंड इंडिया, देन फ्रॉम ज्योग्राफी, इकोनॉमिक स्टडी, जनरल पॉलिटी से आपके क्वेश्चन हो सकते हैं, फ्रॉम साइंस, कंप्यूटर साइंस, स्पोर्ट्स, अवार्ड से रिलेटेड, करंट अफेयर्स, हिस्ट्री। सो यस, काफ़ी ज़्यादा वास्ट सिलेबस होता है जगह का, बिकॉज आपको इवेंट्स से लेके इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटीज़, कल्चर, डेट्स, डेज,
स्टैटिक जीके से रिलेटेड, बिजनेस से रिलेटेड, टेक से रिलेटेड, करंट अफेयर्स, हिस्ट्री, पॉलिटी, इकोनॉमिक्स, काफ़ी सारे यहाँ पे आपको पढ़ना होता है। सो डे वन से भी जितना जल्दी अपनी प्रिपरेशन जीके को लेके स्टार्ट कर दो उतना बेटर होता है। अगेन कॉन्टेंट के लिए यू ऑल कैन डेफिनेटली विजिट आर वेबसाइट, यू ऑल कैन चेकआउट द लिंक्स जो डिस्क्रिप्शन में है, स्पेशली क्यूरेटेड आपको कॉन्टेंट मिल जाएगा। सो येस, टेक द एडवांटेज ऑफ इट एंड स्टार्ट प्रिपेयरिंग फॉर ईच एंड एवरी एग्जाम। जो भी आप टारगेट कर रहे हो सेक्शन बाय सेक्शन आप स्टार्ट कर सकते हो। अपार्ट फ्रॉम दिस देर आर फ्यू इम्पॉर्टेंट प्रिपेरेशन टिप्स फॉर यू ऑल टू कंसिडर, सो दैट आपकी जो प्रिपेरेशन है एक प्रॉपर फ्लो फॉर्मेट में जाए विदाउट एनी डिस्टर्बेंस। सो सबसे पहली चीज़ आपको ये करनी है कि आप जिस भी एंट्रेंस एग्जाम को टारगेट कर रहे हैं, मेक श्योर आप उसका एग्जाम का जो फॉर्मेट है वो ज़रूर से देख ले, ताकि आपको जो है सेक्शन से रिलेटेड वेटेज का अंदाज़ा हो जाए एंड मार्क्स एंड बाकी सारी जो एग्ज़ाम हाईलाइट्स है कि आपका एग्ज़ाम कितने ड्यूरेशन का होने वाला है, कौन से फॉर्मेट में होने वाला है, विद रिगार्ड्स टू या पैटर्न, सिलेबस, मार्किंग सिस्टम यू प्लान टू अपियर फॉर, मेक श्योर दैट आप उस पर्टिकुलर एग्जाम के बारे में सारी इन्फॉर्मेशन ले लें। ऑल कैन ऑल्सो चेक आउट आर चैनल, यूट्यूब चैनल, वहाँ पे आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। वी हैव मेड डेडिकेटेड वीडियोस ऑन ऑल दी सेक्शन टॉपिक्स विद रिगार्ड्स टू द पेपर पैटर्न, सिलेबस, ऑल अबाउट वीडियोस में आपको सारा कुछ इन्फॉर्मेशन मिल जाएगा। सो वो वीडियोज़ आप ज़रूर से देख लेना। नेक्स्ट, मेक श्योर डैट यू प्रैक्टिस टाइम मैनेजमेंट, बिकॉज ऑल दी एंट्रेंस एग्जाम आर टाइम बाउंड। सो प्रैक्टिस टाइम मैनेजमेंट स्किल्स वाइल सॉल्विंग द प्रैक्टिस क्वेश्चंस, मॉक टेस्ट एंड other papers as well. This will help you to improve your speed and accuracy during the exam. Next is about strengthening your basics. So make sure that you focus on building a strong foundation in subject like maths, English, language skills, reasoning, general awareness, as these are commonly tested in the BBA entrance exam. Basics ke liye, as I said, aap definitely Maneuver ka dashboard aap check out kar sakte ho. You all can contact us, you all can take the program, you all can enroll and you all will get the access to the dashboard and वहाँ से जो है आपके conceptual clearance related videos देख सकते हो, आपके सारे concepts वहाँ पे clear हो जाएंगे जिसके थ्रू आपके basic strong होने वाले हैं and आप questions easily decode कर पाओगे। Next is about solving mock test and practice papers. So make sure that you regularly solve mock test and make sure that you analyze your mistakes and weaknesses as well, so that आप उस पर improvise कर सकते हो। ये आपको benefit करने वाला है confidence gain करने के लिए and आप जो exam के लिए well prepared रहते हो। Next is extremely important, which is staying connected, staying updated with the current affairs. So yes, some BBA exam often have a section of general awareness, so stay updated with the latest news, current affairs, business related news. इसके लिए आप जो रेप्यूटेबल न्यूज़ सोर्सेज यूज़ कर सकते हैं, न्यूज़पेपर्स पढ़ सकते हैं, वहाँ से आप इन्फॉर्म्ड रह सकते हैं। मेक श्योर दैट यू डेवलप द इंग्लिश लैंग्वेज स्किल्स, बिकॉज बीबी एंट्रेंस एग्जाम हैव सेक्शन ऑन इंग्लिश लैंग्वेज स्किल्स सच एज रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन, ग्रामर, वोकैबुलरी एंड राइटिंग। इंप्रूव योर इंग्लिश स्किल्स बाय रीडिंग बुक्स, न्यूज़पेपर्स, ऑनलाइन आर्टिकल्स, प्रैक्टिसिंग ग्रामर एक्सरसाइजेस एंड देन यू कैन एनहांस योर वोकैबुलरी एज वेल। नेक्स्ट इज़ अबाउट स्टेइंग ऑर्गेनाइज, सो मेक श्योर दैट यू क्रिएट अ स्टडी शेड्यूल एंड यू स्टिक टू इट। अगर आप रैंडमली उठ के पढ़ाई कर रहे हो सो दैट आपके पास कोई ट्रैक नहीं है दैट आप कहाँ तक पहुँचे हो, आपको कितना पढ़ के हुआ है, आपकी प्रोग्रेस रिपोर्ट का स्टेटस क्या है, सो मेक श्योर दैट आप एक स्टडी शेड्यूल बनाया एंड यू स्टिक टू इट, सो दैट यू कैन कीप अ ट्रैक ऑफ योर प्रोग्रेस, सेट रियलिस्टिक गोल्स एंड रिव्यू योर परफॉर्मेंस रेगुलरली, राइट। यू ऑल कैन स्टे ऑर्गेनाइज बाई मेंटेनिंग द नोट्स, स्टडी मटीरियल्स एंड इंपॉर्टेंट डेट्स इन वन प्लेस एज वेल। उसके लिए ऑल कैन डेफिनेटली सब्सक्राइब अ चैनल, यहाँ पे आपको सारी अपडेट्स रिलेटेड इन्फॉर्मेशन भी मिल जाएगी। मोस्ट इंपॉर्टेंट टू स्टे पॉजिटिव, बिकॉज प्रिपेयरिंग फॉर एन एंट्रेंस एग्जाम कैन बी स्ट्रेसफुल, सो जस्ट टेक केयर ऑफ योर फिजिकल एंड मेंटल वेल बींग, मेक श्योर दैट यू गेट इनफ स्लीप एंड यू ईट हेल्दी, स्टे पॉजिटिव, स्टे फोकस एंड यू ऑल कैन बिलीव इन योर अबिलिटीज एंड डेफिनेटली ऑल कैन क्रैक द एंट्रेंस एग्जाम इन द फर्स्ट अटैम्प्ट। बहुत ज़रूरी होता है गाइस, गैप ईयर लग सकता है, ईयर वेस्ट हो सकता है, तो वो नहीं करना है। फर्स्ट अटैम्प्ट में ही आपको जो एंट्रेंस एग्जाम क्रैक करके अच्छे से प्रिपेयर करके टारगेट टॉप बी स्कूल में एडमिशन लेना है ना। प्रिपरेशन कैसे कर सकते हो, प्रिपरेशन के लिए आप कौन से रिसोर्सेज रेफर कर सकते हो, येस डेफिनेटली आई विल हेल्प यू विद दैट एज वेल। सो फॉर दैट यू ऑल जस्ट हैव टू विजिट आर वेबसाइट maneuveredu.com, यू ऑल जस्ट हैव टू क्लिक ऑन बाय ऑनलाइन, क्लिक ऑन बीबी एंट्रेंस, स्क्रोल डाउन एंड यू ऑल कैन सी फुल कोर्स, यहाँ से आप देख सकते हो। बुक्स या स्टडी मटेरियल्स अगर आपको चाहिए तो यू ऑल कैन सी मॉक टेस्ट, सेक्शनल कोर्स इफ़ यू आर वीक इन एनी सेक्शनल प्रोग्राम्स, लाइव क्लास के लिए ऑल कैन ज्वाइन योर क्लासरूम के लिए जो डिटेल्स है वो आप डिस्क्रिप्शन में देख सकते हो एंड दिस इज़ द टैप फॉर योर वैट एंड पी आई।
सो अगर आप किसी पर्टिकुलर सेक्शन में वीक हो, यू कैन चेक आउट दिस लिंक. फुल कोर्स के लिए जस्ट हैव टू क्लिक ऑन शो पैकेजेस एंड यहाँ पे आप देख सकते हो दिस इज द सिल्वर पैकेज फॉर 2024 फॉर बीबीए नॉन आईपीएम. यहाँ से आप देख सकते हो जिस भी आप एंट्रेंस एग्जाम को टारगेट कर रहे हो प्रोग्राम्स अवेलेबल है. यू कैन चेक दिस आउट. दिस इज़ फॉर आईपीएन एंड बीबीए. अगर आप इंटीग्रेटेड प्रोग्राम टारगेट नहीं कर रहे हो, 5 ईयर्स बीबीए प्रोग्राम टारगेट नहीं कर रहे हो, सो यू कैन चेक आउट दिस प्रोग्राम. बट इफ़ आर टारगेटिंग आईपीएम दैट इज द इंटीग्रेटेड प्रोग्राम एंड अदर बीबीए एंट्रेंस एग्जाम, सो यू कैन चेक आउट दिस पर्टिकुलर प्रोग्राम. इफ यू आर स्पेसिफिकली टारगेटिंग द नर्सिंग मुंजी विच इज़ द NMIMS प्रोग्राम, सो NPAT अगर आप टारगेट कर रहे हो सो आप ये पर्टिकुलर प्रोग्राम टारगेट कर सकते हो. ये देख सकते हो दिस इज स्पेसिफिकली डिजाइन फॉर द NPAT एंट्रेंस एग्जाम. इफ़ यू आर टारगेटिंग सिम्बॉयसिस फॉर योर अंडर ग्रेजुएट्स, यू कैन चेक आउट द सेट जनरल सिम्बॉयसिस 2024 प्रोग्राम. यो यू गेट वीडियो लेक्चर्स, मॉक टेस्ट एंड हैंड्स आउट. एंड अगर आप सेंट जेवियर्स टारगेट कर रहे हो सो यू कैन चेक आउट दिस पर्टिकुलर प्रोग्राम. इफ यू आर टारगेटिंग क्राइस्ट यूनिवर्सिटी, वी हैव अ डेडिकेटेड प्रोग्राम फॉर दैट एज वेल. एंड JIPMAT फॉर IIM जम्मू एंड बोधगया, जो अभी हमने डिस्कस किया था फर्स्ट स्लाइड में, सो उस पर्टिकुलर कॉलेज, उस पर्टिकुलर इंस्टीट्यूट में एनरोल करने के लिए यू ऑल कैन अप्लाई. यू ऑल कैन चेक आउट दिस पर्टिकुलर प्रोग्राम विच इज JIPMAT एंड सो ऑन एंड सो फोर्थ. सो यू ऑल कैन चेक दीज प्रोग्राम्स आउट. व्यू डिटेल्स पर अगर आप क्लिक करते हो यू ऑल विल गेट टू सी दी एंटायर सिलेबस. सिलेबस को लेकर कन्फ्यूज हो आप यहाँ से देख सकते हो आपके पर्टिकुलर प्रोग्राम में ये सारे टॉपिक्स कवर अप हो रहे हैं एंड उसके कितने वीडियो लेक्चर्स है आप यहाँ से देख सकते हो. यहाँ पे आपके बेसिक टू एडवांस लेवल सारी चीज़ें कंप्लीट हो जाएगी. अपार्ट फ्रॉम दिस यू आर गेटिंग एक्सेस टू 500+ वीडियो लेक्चर्स, 90+ हैंड आउट्स, 100+ मॉक टेस्ट. सो ऐसे ही करके आप व्यू डिटेल्स पर क्लिक करके आप जिस भी प्रोग्राम को परचेस करना चाहते हो यू कैन चेक द डिटेल्स. एंड इन ऑर्डर टू परचेज यू जस्ट हैव टू क्लिक ऑन ऐड टू कार्ट. ऐड टू कार्ट पर क्लिक करने के बाद यू जस्ट हैव टू क्लिक ऑन शो कार्ट एंड यो यू ऑल गो जस्ट हैव टू क्लिक ऑन द टर्म्स एंड कंडीशन एंड प्लेस ऑर्डर कर लेना है आपको. दैट्स इट. दिस इज हाउ यू ऑल कैन टेक द एक्सेस ऑफ दिस पर्टिकुलर प्रोग्राम. एंड दिस पर्टिकुलर प्रोग्राम इज स्पेसिफिकली डिजाइन बाई एक्सपर्ट्स हु हैव इयर्स ऑफ एग्जाम राइटिंग एक्सपीरियंस. आपको सारी चीज़ें जो है एक जगह मिल जाएगी सो दैट आपने बस लॉग इन करना है, अपनी प्रिपरेशन स्टार्ट करनी है. अवॉइड करना है डिस्ट्रैक्शन. काफ़ी सारी जगह से रिसोर्सेज अगर आप पढ़ रहे हो तो उसको अवॉइड करो, काफ़ी सारा कन्फ्यूजन क्रिएट हो जाएगा. मेक श्योर दैट आप प्रॉपर एक डेडिकेटेड रोड मैप, एक स्टडी प्लान बनाओ एंड डेडिकेटेड एक स्टडी रिसोर्स के साथ स्टिक रहो एंड एंड तक उसके साथ ही स्टिक रहो सो दैट आप अपनी प्रोग्रेस रिपोर्ट इवेंचुअली कैलकुलेट कर सकते हो, समझ सकते हो. And you'll just have all the right resources at one place. So I'll link all these links in the description. आप वहाँ से भी देख सकते हो. So yes guys, kick start your preparation right away. जितने भी BBA entrance exam का target कर रहे हो एंड मेक श्योर आप उसको फर्स्ट अटैम्प्ट में क्रैक करके टॉप BBA कॉलेज में एडमिशन जरूर से ले लेना. सो yes guys, that was it from my side and I hope this video was helpful. फिर भी guys, अगर कोई doubt and query है आप comment कर सकते हो, we'll definitely get back to you. And with regards to the books, if you all want to order the books, आप यहाँ से books order कर सकते हो. You'll just have to click on show packages and यहाँ से आप books order कर सकते हो. Books आपके जो है घर पर deliver हो जाएगी at your doorstep. Mock test के लिए you all can check out this particular tab. यहाँ से जो है आपको mock test का access मिल जाएगा. So इस तरह से आपको जो है यहाँ से check करके अपनी requirement के हिसाब से आप course purchase कर सकते हो. So yes, that was it from my side. Make sure you subscribe Manuvar BBA Entrance channel and share this video with all your friends as well. And until then, I will see you in the next upcoming video.